रिवर राफ्टिंग करते हुए फाइनली एक पॉइंट ऐसा आता है जहां आप रैपिड में जंप कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर पत्थर नहीं है तो ये कम रिस्की है। लेकिन आपको रस्सी पकड़ के रखनी होगी जिससे कि आप बोट के पास रहोगे। गलती से भी आपसे रस्सी छूट गई तो आप बोट से दूर हो जाओगे और पानी का फ्लो आपको बहा कर ले जाएगा। ये रैपिड सिर्फ एक पुल तक है, वो पुल ऋषिकेश से नीलकंठ तक जाता है। हमारी बोट उस पुल के नीचे से भी गई। राफ्टिंग खत्म होने से पहले एक मैगी पॉइंट भी आता है जहाँ से आप 15 मीटर से पानी में जंप कर सकते हो, लेकिन रिवर में अभी पानी कम है इसलिए हमने वो जंप नहीं की। यहाँ पर आप थोड़ा पेट पूजा भी कर सकते हो। इसके बाद ये लास्ट पॉइंट आता है जहाँ आपकी बोट को गाड़ी के ऊपर रखकर ले जाया जाता है और आपको भी काफी छोटी सी गाड़ी में एडजस्ट करके 15 किलोमीटर तक जाना पड़ता है। फाइनली राफ्टिंग खत्म करके हम अपने कैंप शिवपुरी में चले गए। इस फुल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा।